बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं हाजिर भागत। सर्दी का सीज़न शुरू हो चुका है, जिसकी वजह से नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार बहुत सारे मसले शुरू हो चुके हैं। तो हमारे पास एक बुज़ुर्ग का आज़मूदा टोटका है जो आपके साथ शेयर करते हैं। ये देखिए कि फ़िल्म मैंने ऑन कर दिया और पैन मैंने इसके ऊपर रख दिया। इसमें मैंने 3 कप पानी ऐड कर दिया है और 2 कप आपने ये कहवा बनाएंगे। और ये हमारे पास अदरक, ये बहुत कमाल की चीज़ है। आपने 2 पीस इसके या 3 पीस आपने इसके ऐड करने हैं। ये मेरे पास मलट्ठी, ये मीठी होती है और ये साँस, फेफड़े, ये बहुत ही बगलम को साफ़ करती है। और ये 2 जवे लहसुन के, ये एंटी बैक्टीरिया होते हैं, ये बहुत कमाल की चीज़ है। और 1 टुकड़ा दालचीनी का आपने इसमें ऐड करना है, ये भी गले की ख़ारिश को ख़त्म करता है। और 2 पीस आपने काली मिर्च के इसमें ऐड करने हैं, ये बहुत ही कमाल की चीज़ है। और 2 सब्ज़ इलायची जो आपकी सांस को राहत देगी, सुकून देगी। और 2 लौंग आपने इसमें ऐड करने हैं जो गले की ख़राश को ख़त्म करते हैं, गला दर्द करता है तो इसको आराम देते हैं। और ये मेरे पास है ग्रीन टी, सब्ज़ कहवा। आप 1 चमचा आपने इसमें ऐड करना है। अगर 2 पैकेट मिल जाए तो ठीक है, बेहतर है, कोई मसला नहीं है। और 1 चम्च खाने वाला जिसका चौथाई हिस्सा आपने हल्दी इसमें ऐड करनी है, जो आपके अंदर की इन्फेक्शन को, सोजन को ये सुकून देती है और ख़त्म करती है। और 1 चमचा आपने इसमें शुगर ऐड करनी है। शक्कर भी ऐड कर सकते हैं, गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपके पास शहद है तो ये सबसे बेहतर है। और आपने इसको 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे पकाना है। जितना भी आजकल जो मौसम की वजह से जितने भी मसले हैं, नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, तो इंशाल्लाह ताला ये मिनटों में, जो मेडिसिन से फ़र्क नहीं पड़ता, इससे फ़र्क पड़ेगा। और मुझे भी सर्दी की वजह से थोड़ा-सा नज़ला, ज़ुकाम का मसला था, तो मैंने सोचा कि चलो हम भी पीते हैं और दोस्तों के साथ ये शेयर भी करते हैं। तो आपने इसी तरीके से इसको आपने 10-12 मिनट के लिए पकाते जाना है और आपने इसको किसी बर्तन में ऐड कर लेना है। इस तरीके से कि आप कोई थर्मस वगैरह ले लें या आप कोई चैन वगैरह ले लें। और आपने इसको थोड़ा-सा ठंडा करना है। ठंडा करके फिर आपने छाननी की मदद से आपने इसको पुन लेना है। और पुन के आपने फिर इसको आपने सेव कर लेना है। बच्चे, बूढ़े, जवान सब, जो सर्दी में आजकल बहुत खाँसी का बहुत ज़्यादा मसला आ रहा है। तो आप ये कप एक सुबह, एक शाम को लें तो इंशाल्लाह ताला 2, 4, 5 दिन के अंदर आपका ये तमाम जितने भी मसले हैं, जो जितने भी सर्दी में आ रहे हैं, तो इंशाल्लाह ताला ये बिल्कुल ठीक हो जाएँगे। और इंशाल्लाह ताला आपको मेडिसिन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर हमारी रेमेडी, हमारा ये नुस्ख़ा आपको अच्छा लगे, पसंद आए, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। बाकी अपनी सेहत का बहुत सारा ख़्याल रखें। मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको शाद रखे, आबाद रखे, हमेशा के लिए सदा खुश रखे। तो आपकी आपकी हौसला अफ़ज़ाई से, आपके प्यार से ही हमारा ये चैनल चल रहा है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।